तो हेलो गाइस, फिर से आ गया तुम्हारा भाई एक न्यू गेम प्ले लेके, जिसमें चलाएगा शॉटगन। और आज शॉटगन ऐसे ही चलाएगा तुम्हारा भाई, सामने वाले को फाड़ के रख देगा। तो देख रहे हो पूरे जोश और उल्लास में देखो कैसे पेलेगा। पूरी प्रैक्टिस करके आया आज तुम्हारा भाई ट्रेनिंग ग्राउंड में, वो भी शॉटगन से। अरे यार बच जा रहे हैं साले, कोई बात नहीं। ये मेरे जो सब्सक्राइबर हैं जो भी हैं, ये सारे मुझे बताया नहीं कि शॉटगन क्लोज रेंज के लिए है। फिर भी कोई बात नहीं, हम ट्राई तो कर रहे हैं ना। एक बार चलो पेल लिया इसने सफ़ेद साले सलवार सूट। रुक तुझे बताता हूँ। अबे गुलाबी, अच्छा वही है साला, वही है। मर मर मर। वो तुम्हारा भाई देखा, रिवेंज ले लिया तुम्हारा भाई, पूरा कर देता है भाई, ऐसे थोड़ी छोड़ता है ये साला। गुलाबी चड्ढी तेरी तो तैसी कड़ी। रुक बताता हूँ तेरे को। देखो भाई, वो बात अलग है, शॉटगन चलाने में मज़ा नहीं आ रहा था, इसलिए तुम्हारा भाई आ गया M4 पे, जिससे कुछ